ਹੈਲੋ ਗਾਇਸ, ਅੱਜ ਦੀ ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਹਲੇ ਮੰਮੀ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਛੋਲੇ ਪੂਰੀ। तो आप जी सारे देख सकते हो कि ये हैगी मम्मी मेरी और बना रही हैगी पूरी और ते छोले पै गए और ये तो लौकी हैगी। भुलेखा हो गया सानू। छोले कित्थे आ मम्मी? ये है कि छोले तुसी देख सकते हो। ਇਹਦਾ कलर कितना सोहना हैगा। और तुसी ऐसी और वीडियो देखने ਲਈ ਮੈਨੂੰ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। साडी पंजाबी कैसी लगी ये भी दस देना कमेंट से। थैंक यू।